अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं फिक्स MEP यूट्यूब चैनल। जैसा कि आपको पता है, हमने नया चैनल स्टार्ट किया है। आप भाइयों की हमें सपोर्ट चाहिए। जैसे कि हमने इससे पहले वीडियो बनाई थी हीटिंग सिस्टम और वेंटिलेशन सिस्टम के ऊपर, तो ये वाली वीडियो है एयर कंडीशनर सिस्टम के ऊपर। एयर कंडीशनर बुनियादी तौर पर दो चीजों पे मुहित होता है, यानी पहला सिस्टम DX सिस्टम। ये DX सिस्टम गैस से चलने वाले यूनिट होते हैं, और दूसरा CHW सिस्टम। CHW सिस्टम चिल्ड वाटर सिस्टम जिसको हम बोलते हैं। ये पानी को पहले चिल्ड करता है और फिर उसके बाद ये ठंडी हवा मुहैया करता है। हम इन दोनों को तफसील से डिस्कस करेंगे। पहले हम बात करेंगे DX सिस्टम के बारे में, यानी डायरेक्ट एक्सपेंशन सिस्टम। DX सिस्टम 5 चीजों के ऊपर चलता है। इसमें आता है कंप्रेसर, कंडेंसर, एक्सपेंशन वाल्व, एपोलेटर कॉइल और गैस। DX सिस्टम जिन यूनिट्स में काम करता है, विंडो AC, स्पिलिट AC, आउटडोर यूनिट, कैसेट AC, डक्ट स्पिलिट AC और पैकेज यूनिट, जो आजकल बहुत फेमस है VRF और VRV सिस्टम। तो चले हम पहले बात करते हैं विंडो AC के ऊपर। दोस्तों, ये एक मुकम्मल यूनिट होता है जिसमें कंप्रेसर, कंडेंसर, एपोलेटर एक ही बॉक्स डब्बा टाइप का होता है जिसमें लगे होते हैं। ये अक्सर घरों में, छोटे कमरों में इसके साइज का दीवार में बड़ा सा होल किया जाता है और उसमें स्पोर्टें लगाकर रखा जाता है। इसको इंस्टॉलेशन करते वक्त इसका थोड़ा सा लेवल बाहर की तरफ झुकाया जाता है ताकि पानी आसानी से बाहर जा सके। तो अच्छी बात यह है कि इसको मजबूत एंगल से सपोर्ट किया जाए ताकि इसका वजन जो है वो महफूज रहे, और इसको पावर अच्छे तरीके से देनी चाहिए जिसमें कोई लूजिंग नहीं होनी चाहिए, और साथ में अर्थ भी देना चाहिए ताकि कभी कभार बिजली के झटके लगे तो ये महफूज रहे। इसकी इंस्टॉलेशन बहुत आसान होती है। इसके बाद हम बात करेंगे स्पिलिट AC के बारे में। स्पिलिट AC दो हिस्सों पर मुहित होता है, यानी इंडोर यूनिट और आउटडोर यूनिट। इंडोर यूनिट जो कमरे में दीवार के ऊपर लगता है, और आउटडोर यूनिट जो बाहर की तरफ बालकोनी में, छत पे, बाहर वाली साइड दीवार के ऊपर कुर्सी लगाकर लगाया जाता है, यानी सपोर्ट एंगल वगैरह लगाकर लगाया जाता है। जब हम इंडोर की इंस्टॉलेशन करते हैं तो इसमें कुछ चीजों का बहुत ध्यान रखना पड़ता है, यानी जो हम इस AC के नीचे जो प्लेट लगाते हैं उसका लेवल, ताकि AC का मिजान सही हो, और ड्रेन को देखना कि ड्रेन की इंस्टॉलेशन सही तरीके से हो ताकि ड्रेन का जो पानी है उसमें कोई रुकावट ना आए। इंडोर और आउटडोर यूनिट को सेक्शन लाइन और डिस्चार्ज लाइन जो कि कॉपर पाइप होते हैं, इनसे इनको जोड़ा जाता है, क्योंकि इन पाइप से गैस का सर्कुलेशन बनता है। इसके साथ कंट्रोल वायर्स होती हैं और इलेक्ट्रिक वायर होती हैं। इसकी इंस्टॉलेशन विंडो AC से थोड़ी सी मुख्तलिफ होती है। अब हम बात करेंगे कॉपर पाइप के बारे में। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया है कि कॉपर पाइप, दोस्तों, इसमें एक सेक्शन लाइन होती है जो बड़े साइज का पाइप होता है, वो ठंडी गैस की लाइन होती है, और दूसरी इसमें बारीक पाइप होती है जिसको हम लिक्विड या डिस्चार्ज लाइन कहते हैं। ये दोनों पाइप लाइन आउटडोर और इंडोर तक कनेक्ट की जाती हैं, और इन दोनों पाइपों के ऊपर इंसुलेशन करनी जरूरी होती है ताकि ठंडक जाया ना हो। अब हम बात करते हैं वैक्यूम प्रोसेस की। जब हम AC की इंस्टॉलेशन मुकम्मल कर लें तो उसको वैक्यूम करना जरूरी होता है ताकि कोई कचरा, कोई चीज, कोई नमी वगैरह उसके अंदर ना, पाइपों के अंदर ना रहे। उसका वैक्यूम करना इसलिए जरूरी होता है ताकि कंप्रेसर को नुकसान ना पहुंचे। अभी हम बात करते हैं कैसेट AC के बारे में। कैसेट AC जो होता है ये सीलिंग के ऊपर लगता है, फॉल्स सीलिंग के अंदर लगाया जाता है। सिर्फ इसका सामने वाला हिस्सा जो ग्रिल टाइप होता है वही नजर आता है, बाकी सारा ये छत के अंदर होता है। इसको 4 रॉड की मदद से मजबूती से बांधा जाता है ताकि ये अपनी जगह से हिल ना सके, और खास तौर पे इसमें जो ड्रेन की बात है, इसमें ड्रेन पंप लगा होता है ताकि पानी आसानी से बाहर निकल सके। जब इसकी इंस्टॉलेशन मुकम्मल हो जाए तो सीलिंग के अंदर मुनासिब जगह छोड़नी पड़ती है ताकि इसकी बाद में मेंटेनेंस हो सके। इसके बाद हम बात करेंगे डक्ट स्पिलिट AC। ये डक्ट के जरिए ठंडी हवा मुख्तलिफ कमरों तक पहुंचाता है। इसको अक्सर हम अपनी जुबान में FCU भी बोलते हैं। ये भी फॉल्स सीलिंग के अंदर ही लगता है, लेकिन इससे डक्ट जो है कनेक्ट करके मुख्तलिफ कमरों में पहुंचाई जाती है ताकि एक आउटडोर यूनिट से ज्यादा कमरों में ठंडक पहुंचाई जा सके। ये ज्यादातर ऑफिस, मार्केट और घरों वगैरह में चलता है। पैकेज यूनिट। इसके बाद हम बात करते हैं पैकेज यूनिट। ये अक्सर मार्केट्स, अस्पतालों में लगा होता है। आमतौर पर इसकी इंस्टॉलेशन छत पे की जाती है। इसका मुकम्मल कूलिंग सिस्टम
सिस्टम होता है वो भी एक बॉक्स के अंदर, और ऊपर छत से ही डक्ट इंस्टॉल करके कमरों तक पहुंचाई जाती है ताकि डायरेक्ट ठंडी हवा कमरों तक पहुंच सके। सबसे जरूरी बात, जब इसकी इंस्टॉलेशन करते हैं तो इसकी वाइब्रेशन को रोकना बहुत जरूरी होता है। इसके बाद हम बात करेंगे VRF और VRV सिस्टम के बारे में। जैसे सिस्टम में एक बड़ा आउटडोर यूनिट कई इंडोर यूनिट्स को चलाता है। ये हर कमरे का दर्जा हरारत अलग अलग कंट्रोल करता है। VRV सिस्टम में पाइपिंग खास तौर पर ज्वाइंट के जरिए मुख्तलिफ होती है। VRV की अगर हम बात करें तो इसकी पाइपिंग जो दूसरे यूनिट है उनकी निस्बतन बहुत अलग होती है। इंस्टॉलेशन के दौरान पाइप की लंबाई और ऊंचाई का फर्क और गैस की मकदार का हिसाब बहुत एहतियात से किया जाता है। सिस्टम को चलाने से पहले मुकम्मल कम्युनिकेशन की जाती है और कंट्रोल वायर चेक की जाती है। इसके पाइपों की इंस्टॉलेशन के लिए वाई ब्रांच का इस्तेमाल किया जाता है। अब हम बात करते हैं DX सिस्टम मुकम्मल इंस्टॉलेशन चेक लिस्ट साइट के लिए। दोस्तों, अगर मैं बात करूं इसकी खराबियों के बारे में, DX सिस्टम की आम खराबियां जो होती हैं उनको हल करने का क्या तरीका होता है। नंबर 1, अगर कूलिंग कम आ रही है, गैस कम हो सकती है, फिल्टर गंदा हो सकता है, कंडेंसर कॉइल बंद हो सकती है। इस केस में आप गैस प्रेशर चेक करें, फिल्टर साफ करें, कॉइल वॉश करें। अगर पानी टपक रहा है, ड्रेन ब्लॉक है, ड्रेन साफ करें और यूनिट लेवल में करें। अगर कंप्रेसर बार बार ट्रिप हो रहा है, वोल्टेज कम ज्यादा हो सकते हैं, ओवर हीटिंग हो सकती है, कंडेंसर गंदा हो सकता है, वोल्टेज चेक करें, एयर फ्लो बेहतर करें और इंशाल्लाह ये मसला आपका हल हो जाएगा। दोस्तों, आज हमने बात की है DX यानी डायरेक्ट एक्सपेंशन सिस्टम के बारे में। तो अगली वीडियो में हम बात करेंगे चिल्ड वाटर सिस्टम के बारे में, वो कैसे काम करता है और DX से कैसे मुख्तलिफ है। अगर वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक जरूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज।